कितना सफर है कुछ होने में और बहुत कुछ होने में, इतना सा फर्क है एक बार सोच के छोड़ देने में और लग के कर दिखाने में, मान लेने में कि जिंदगी ऐसे ही कटेगी और सुबह 4 बजे उठ के सोचने में कि अभी तो बस शुरुआत है, किसी मैगजीन को हाथ में लेने में और उसी मैगजीन की कवर पेज पे होने में, इतना सा ही तो फर्क है वीआईपी सीट में और उसकी पिछली सीट में, इतना सा ही तो फर्क है। वो जिसका मैदान ही खुला आसमान है वही कल जमीन पर तो था, पूछोगे तो बताएगा वो पंछी, ये एक दायरे में सिमटने में और पूरी दुनिया को दायरा बनाने में बस इतना सा फर्क है। इतना कितना है, इतना है या इतना है, जो नापेगा वो जाने कि जहां धरती और आसमान मिलते हैं, नानकुर से दूर अगर मगर शायद से दूर, वहां भी दोनों में फर्क बस इतना सा है, धरती और सातवें आसमान में फर्क बस इतना सा है। ये एक अंतर प्रेरणा है, ये हमारी आपकी हम सब की अंतर प्रेरणा है, एक कदम एक छलांग एक बाजी एक गहरी सांस और एक ललकार खुली हवाओं में कि हां मैं बना हूं उन फिजाओं के, कि हां मैं बना हूं उन ऊंचाइयों के लिए जो ऊंची तो बहुत है पर नामुमकिन भी नहीं, क्योंकि मुमकिन और नामुमकिन में बस इतना सा फर्क है, धूप छांव में फर्क बस इतना सा है। तो बस चलिए फ्रेंचाइज इंडिया के साथ ये फर्क मिटा देते हैं। फ्रेंचाइज इंडिया 20 years of ideas. A very good afternoon to each and everyone who has joined us today for our Business Opportunity Over Chai webinar series. Franchise India is 23 years old business consulting firm with presence in 80 plus cities with 275 plus consultant. We facilitate suggestions, business suggestions to all the investors, all the business buyers who are selecting the right brand for them. We truly claim that no one sells more business than us because we have helped more than 5,000 international and national brands to expand their business with our 80 plus offices. And we have helped suggested more than 78,000 investors in getting the right suggestions from our side. With this introduction, we welcome management team of Franchise India, Sonia ma'am. She is the founder of Franwork, and today during the course of the webinar, she'll be suggesting us few steps before we take any kind of the business decision. We welcome the brand of the day, Desi Pan. And we welcome and invite Mr. Desh Pandey, who will be talking about this great opportunity. If I talk about Desi Pan, it's first ever franchise in India in food truck business, which is offering buyback policy. Yes, the buyback business option is by Desi Pan. And they are known for their uncommon Indian vegetarian food, which they are serving. थैंक यू सो मच मिस्टर देश पांडे फॉर ज्वाइनिंग इन टुडे। हम आपका स्वागत करते हैं इस वेबिनार सीरीज में, एंड ओवर टू यू सो दैट वी कैन हैव अ फॉर्मल प्रेजेंटेशन फ्रॉम योर साइड। यस, थैंक यू अर्चना जी एंड सोनिया जी, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून एवरीवन, थैंक्स फॉर ज्वाइनिंग दिस वेबिनार, एंड लेट्स स्टार्ट विद आवर प्रेजेंटेशन। So basically, as Archana told, we are entering into introducing this food opportunity. यहाँ पे हम लोग basically authentic Indian food ये इसलिए इस्तेमाल कर रहे word क्योंकि we are presenting unique range of very uncommon authentic desi food. So we are working as under brand of Desi Pan, and trading name is our Pan's Associates Food Division. So we are having other divisions like automobile and others. So this will be come under Pan's Associates Food Division. So introducing food truck franchise opportunity for you all. So we'll start with the first thing. We are to this franchise, we have spelled in different
that we are making this business in very easy and simple manner. So association with us, according to us, association with us means doing business easy, profit making easier, and investment security easiest. So investment security easiest क्यों है? क्योंकि introducing the first ever franchise model of India in food truck business, which comes with the buyback policy. So here हम लोग buyback policy introduce कर रहे हैं. We'll talk later in this session on this buyback policy in detail. So we are the team of four members as a board of management. I'm taking care of business development and administration. Nikhil, franchisee operations and field support. Siddhi, customer care and franchisee marketing. And Prachi, legal compliance and training. It's one of important part of our business model. So with the team members of chief chef, food expert, advisor, digital marketing team and accounts. So this is all about us. We are experienced of having around 20 plus years in customer service, cloud kitchen and catering. So now we have entered into this food truck franchisee business. So why it made us to launch the food truck business opportunity? So let's have a quick look on this. So food truck business growth in India, National Restaurant Association ke hisab se ki annual growth rate of 8.4%. So year 2012-13 mein it was $650 million ka industry tha. So abhi 2019-20 mein it has become of $3.75 billion and projected hai jo hisab se 8.4 ke hisab se jo bad raha hai. So projected jo hai wo $6 billion ka projection dekh rahe ki food truck industry mein. इसमें जो भी अपॉर्चुनिटीज है कि वाई फूड ट्रक बिजनेस, तो आप यहाँ इसको कहीं पे भी मूव कर सकते हो. ये मूव का मतलब ये है कि यदि आप कोई फ्रांचाइजी का मॉडल देखते हो तो वहां पे वहां पे सारा सेटअप लगा हुआ होता है, फर्नीचर, सिटिंग अरेंजमेंट एटसेट्रा एटसेट्रा. सो इफ दैट प्लेस इज नॉट सुटेबल फॉर एनी काइंड ऑफ फूड बिजनेस, तो वहां पे वॉकिंग्स का फ्लो कम होता है. तो इन दैट सिचुएशन वो फ्रांचाइजी वहां से उठा के शिफ्ट नहीं कर सकते. सो मेजर एडवांटेज ऑफ दिस फूड ट्रक बिजनेस इज कि आप जहां पे बिजनेस हो रहा है वहां पे आप इसको सेट कर सकते हो. सो यू कैन गेट नंबर ऑफ अपॉर्चुनिटीज और नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स टू रेक्टिफाई दी प्लेस राइट फॉर आवर दिस फूड बिजनेस. सो मूव एनी टाइम, कभी भी मूव कर सकते. इन्वेस्टमेंट का देखा जाए कंपेयर टू इमोबल प्रॉपर्टी एंड दिस फूड ट्रक बिजनेस, तो कम इन्वेस्टमेंट है. और उसके अगेंस्ट में जैसे कि इन्वेस्टमेंट कम है तो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट विल बी ऑब्वियसली ऑन हाइयर साइड. कस्टमर वॉल्यूम्स हम लोग ज्यादा इसमें ये कर सकते हैं. कस्टमर इनफ्लो के बारे में हमें वरी नहीं करना है, क्योंकि क्या है कि हम लोग जहां पे कस्टमर का इनफ्लो रहेगा उसी जगह पे हम लोग ये फूड ट्रक इंट्रोड्यूस कर रहे हैं. एंड ओवरऑल सिक्योर्ड एंड सेफ इन्वेस्टमेंट. So it is a quick look for why food truck business is recommended. So moving forward, seven reasons. We have identified seven particular and main reasons to become our franchisee. Why it has it will make you successful after joining us. So it will explain one by one. So reason one, we are introducing unique range of uncommon authentic Indian vegetarian food. So uncommon word is very important, क्योंकि हम लोग जहां पे भी देखते हैं कि कॉमन मेन्यूज रहता है, कि जैसे कि डोसा है, साउथ इंडियन है, नॉर्थ इंडियन है, जो भी डिशेस है. तो यदि आप नॉर्थ इंडिया में जाओगे तो पराठा वगैरह सब मिलेगा, साउथ इंडिया में जाओगे तो साउथ इंडियन डिशेस मिलेगी. लेकिन हमने जो रखी हुई है टिपिकल अनकॉमन चीज है, जैसे कि थाली पीठ है, मेथी पराठा है, वड़ा पाव, मिसल, चिंडवाड़ा. इट हैज बिकम कॉमन इन महाराष्ट्र, बट वी हैव इंट्रोड्यूस्ड वन चिंडवाड़ा फूड कैटेगरी इन आवर मेन्यू. सो आवर अदर रेंज इज क्वाइट इंटरेस्टिंग. देयर इज मटर करंजी, कॉर्न समोसा, आलू पराठा, पनीर पराठा. दड़पा पोहे इज वन ऑफ ऑथेंटिक अनकॉमन इंडियन फूड एंड ओनियन पकौड़ा.
So we have divided it into two categories as a Majedar morning and a Chatpati evening. So we can adjust the menus as per the market and your requirement, as per franchise's requirement. कि वहाँ का जो scene है, वहाँ की जो requirement है, वो हिसाब से हम लोग menu up and down कर सकते हैं. But the menu will be the same menu. In two manners की अभी जैसे parcel जो मिल रहा है तो वो ready to eat ही मिलता है. तो parcel लेने के बाद जब customer घर जाता है तब तक वो या तो ठंडा हो चुका होता है, उसका crispiness जा सकता है, तो he has to cook either in microwave or microwave facility नहीं है, तो वो जैसा deliver दिया है वैसा ही खा सकता है. लेकिन we are introducing ready to cook delivery parcel facility. तो इसमें हम लोग यहाँ पे जैसे आपको दिख रहा है कि मटर करंजी है, कॉर्न समोसा है, आलू पराठा है, पनीर पराठा, तो विल बी डिलीवरिंग रेडी टू कुक मटेरियल, रेडी टू कुक पार्सल टू द कस्टमर, एंड कस्टमर घर में जाके खाली उसको फ्राई या शेयर फ्राई करके उसकी पसंद के हिसाब से खा सकता है. सो वी हैव इंट्रोड्यूस एक्सक्लूसिव फैसिलिटी फॉर पार्सल्स. सो This was all about reason one. So coming to reason two, हमें इसमें आप कोई भी experience का requirement नहीं है कि आपका previous experience food industry में होना चाहिए या service industry में होना चाहिए. There is absolutely no requirement from experience from any other industry or food industry. क्योंकि आपके पीछे फ्रेंचाइजी के पीछे पूरा देसी पैन का एक्सपर्ट का टीम आपके पीछे रहेगा फ्रॉम द डे ऑफ कमेंसमेंट टिल द सक्सेसफुल बेंचमार्क. कि जब तक आपका बिजनेस आप फ्रेंचाइजी के एक्सपेक्टेशन के पॉइंट तक जब तक सक्सेसफुल नहीं होता, वी आर देयर फॉर ऑल टाइप ऑफ सपोर्ट. सो दिस इज द मेन रीजन फॉर बिजनेस. या भी मार्केट में जो भी सिचुएशंस है, तो ट्रक जो अवेलेबल है वो इस टाइप से कुछ इस टाइप से आते हैं, कुछ थोड़े से चेंजेस होके आ सकते हैं, कोई मॉडल इसमें अलग हो सकता है, लेकिन एज ऑफ नो जनरली ये टाइप के फूड ट्रक्स मार्केट में अवेलेबल है. तो हमारा फूड ट्रक का जो भी वीडियो है दैट आफ्टर आवर प्रेजेंटेशन इज ओवर विल शो यू हाउ आवर फूड ट्रक विल कम विद. सो दिस इज यहाँ पे आप देख सकते हो कि फूड ट्रक का अंदर की जो फैसिलिटीज है, जैसे हमने किचन बनाया हुआ है, सो इट इज वेल इक्विप्ड. और यहाँ पे हम लोग हर चीज अच्छी तरीके से अप टू कस्टमर सेटिस्फेक्शन हाइजीन के हिसाब से सर्व कर सकते हैं. आप ये देख सकते हो रेफ्रिजरेटर, यहाँ पे स्टोरेज का भी जगह बहुत सारा रखा हुआ है. There's hand wash basin, microwave oven, deep freezer, deep fryer, exhaust chimney, तो pollution भी नहीं रहेगा अंदर. This is for tools and equipments that are required for kitchen equipments. This is the serving desk, यहाँ से आप serve कर सकते हो.
This is again storage. यहाँ पे आप देख रहे हो कि एक ट्रे आउटसाइड बाहर गाड़ी के आया हुआ है, तो हमने यहाँ पे पर्यावरण की पूरी ये ली है, जो भी ड्रेन वाटर होगा इसमें स्टोर होगा और दैट विल बी उसका ये हम लोग अच्छी तरीके से करेंगे। जिस जगह पे गाड़ी लगाएंगे वहाँ पे फिल्टर लगाएंगे, वहाँ पे कोई गंदगी नहीं फैलाएंगे या हमारी वजह से कोई ये नहीं। This will be our food. Thank you, Desh Pandeji. Is there anything that we want to still cover in our presentation, or we are done on the presentation bit? You are not audible, Suniji. I am unable to hear you. Okay, am I now? Is it better? Yeah. Okay, so I just wanted to confirm, are we done on the presentation side? Can we start taking up the question? No, there are things pending yet. So we can have a presentation back so we can conclude on the last slides and then we can start taking up the questions. Can we have the slide? Shall I continue? Haji, we can have our presentation. Yeah, shall I continue? Yes, please. Okay, so what we seen about our food truck video tour. So it is equipped जो requirements रहेंगी एक किचन के लिए एक food truck business के पूरे truck में हो रही है. So this is the reason 3. So reason 4. Marketing and sales promotional support. So there will be 360 degree marketing support from Desipan. इसमें हम लोग प्री लॉन्चिंग एंड पोस्ट लॉन्चिंग एक्टिविटीज कंडक्ट करेंगे. इसमें होर्डिंग्स होंगी, हैंडबिल्स लीफलेट सर्कुलेशन होगा, सोशल मीडिया पे एक्टिविटीज होगी. सोशल मीडिया लाइक व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम इन योर टेरिटरी, पर्टिकुलरली आपका टेरिटरी सिलेक्ट करके हम लोग करेंगे. और इसके ऊपर पहले 18 महीने के लिए ये जीरो इन्वेस्टमेंट है किसी भी फ्रेंचाइजी को. एंटायर बजट विल बी फ्रॉम ब्रांड, कि ब्रांड पूरा एक्सपेंस करेगा मार्केटिंग एक्टिविटी पे. ये हमने 18 मंथ्स का क्यों दिया है ये मैं आगे जाके आपको बोल देता हूँ कि 18 मंथ्स हम लोग पूरा की फ्रेंचाइजी को पूरा बिजनेस सेट होने के लिए हम लोग सपोर्ट करेंगे. जितना भी वो जरूरी है, जितना भी मार्केटिंग एक्टिविटीज जरूरी है, जितना भी ब्रांड बिल्डिंग जरूरी है, वो हम लोग 18 महीने के लिए एट ब्रांड्स कॉस्ट करेंगे. इसमें ऑन टॉप ट्रेनिंग की रेसिपीज प्रिपरेशन, कस्टमर सर्विस हाइजीन, कस्टमर सेटिस्फेक्शन, व्हीकल एंड किचन इक्विपमेंट हैंडलिंग एंड मेंटेनेंस. तो ये सब ऑन जॉब ट्रेनिंग का पार्ट है जो हम लोग साइट पे आके करेंगे. थर्ड पार्टी मिस्ट्री ऑडिट विल बी कंडक्टेड. कि थर्ड पार्टी मिस्ट्री ऑडिट इसलिए होगा कि टू मेंटेन द क्वालिटी जो हमारे यूएसपी के हिसाब से हो रहा है क्या. सो विल बी कंडक्टिंग थर्ड पार्टी मिस्ट्री ऑडिट. सो अनदर रीजन इज विल बी इंट्रोड्यूसिंग फ्रेंचाइजी सपोर्ट मोबाइल ऐप. ओनली द फ्रेंचाइजी ओनर्स और फ्रेंचाइजी टीम विल बी हैविंग एक्सेस टू दिस ऐप. सो फ्रॉम दिस ऐप what various things can be done. We'll provide the mobile app to franchisee. Google and Google Play Store से ये download किया जा सकता है. हम लोग franchisee के लिए username और password create करेंगे. तो वहां से आप कोई भी रेसिपी का कोई भी सपोर्ट चाहिए कि पोस्ट ऑन जॉब ट्रेनिंग यदि कोई सपोर्ट लगता है, रेसिपी डिस्क्रिप्शन चाहिए, रेसिपी में कुछ प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, मटेरियल ऑर्डरिंग करना है, सपोर्ट रिलेटेड व्हीकल और किचन, किचन के रिलेटेड या व्हीकल के रिलेटेड कोई सपोर्ट चाहिए,
और एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज हम लोग ये ऐप के थ्रू ये एनालाइज करेंगे कि फ्रेंचाइजी का बिजनेस डेली बेसिस पे कैसे चल रहा है, ये हम लोग मॉनिटर करेंगे क्योंकि हमने जो ग्राफ बनाया है वो हिसाब से फ्रेंचाइजी जा रही है या नहीं जा रही है, दैट टू अंडरस्टैंड द प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ फ्रेंचाइजी. सो दिस इज इम्पोर्टेंट रीजन टू ज्वाइन अस, क्योंकि हम लोग आपके बिजनेस के ऊपर मॉनिटर कर रहे होंगे. So this is the main key point of our franchise business. The first ever franchise of India in food truck business, which comes with buyback policy. So ये buyback policy आपको बता देता हूँ कि इसमें हमारा total franchise का और brand का agreement period that will be of 5 years. इसमें 2 साल lock-in period रहेगा. 2 साल में ना brand आपको छोड़ सकता है ना आप brand को छोड़ सकते हो. Buyback policy we have introduced will be effective for the period from 25th month to 36 month. Yani wo, that buyback policy will be applicable only in third year mein wo applicable hogi. Ye abhi ye scene mein kya hai ki food truck brand company ke naam se register rahega aur ye isme hum log 5 saal ke baad yadi franchisee successful operate karta hai to 5 saal ke baad hum log ye truck jo hai wo franchisee ke naam pe transfer kar denge. Isme likha hua hai vehicle will be transferred in the name of franchisee on agreement maturity. To ye yadi buyback policy mein enter karna hai to franchisee has to issue 3 months termination notice. Hum log ट्रक का सिचुएशन, मैकेनिकल कंडीशन, फिजिकल कंडीशन वो ट्रक को इवैल्यूएट करेंगे और जो आपने फूड ट्रक के लिए इन्वेस्ट किया हुआ है अमाउंट है उस मैक्सिमम अमाउंट उसका 50% तक तो आपका हम लोग रिवर्ट कर सकते हैं मैक्सिमम. वो कम कब हो सकता है आपकी व्हीकल की कंडीशन के ऊपर, मेंटेनेंस के ऊपर. वो समझ लीजिए कि फ्रेंचाइजी और ब्रांड के बीच में कोई एक प्राइस फिक्स हो जाता है बायबैक का, तो विल रिम्बर्स दैट अमाउंट टू फ्रेंचाइजी, विल बायबैक द फूड ट्रक एंड रिम्बर्स द म्यूचुअल एग्रीड अमाउंट टू फ्रेंचाइजी. तो यहाँ पे हम लोग बायबैक पॉलिसी में 50% एटलीस्ट 50% का सिक्योरिटी आपको प्रोवाइड कर रहे हैं जो भी इन्वेस्टर है या जो भी फ्रेंचाइजी ओनर्स है. जनरली क्या होता है कि कोई भी फ्रेंचाइजी इमूवेबल प्रॉपर्टी में आप करते हो तो वहां पे जगह का डिपॉजिट रहता है, जगह का रेंट रहता है, वहां पे रिनोवेशन का फर्नीचर का जो भी रहता है. तो आप यदि आपने ये सोचा या ये तय किया या आपको ये समझ में आया कि यस आई एम अनेबल टू रन द बिजनेस एंड आई एम नॉट गेटिंग द प्रॉफिट्स अप टू मार्क अप टू योर एक्सपेक्टेशन एंड आई वॉन्ट टू क्विट फ्रॉम द बिजनेस, तो वो लायबिलिटी जो है वो पूरी आपके ऊपर आ जाती है. यहाँ पे व्हाट वी हैव ट्राइड कि आपकी जितना कॉन्फिडेंस ये बिजनेस के ऊपर बढ़ सके, इसलिए दैट्स व्हाई वी हैव इंट्रोड्यूस दिस बायबैक पॉलिसी जिसमें हम लोग आपका ऑलमोस्ट 50% इन्वेस्टमेंट सिक्योर कर रहे हैं. सो दिस इज द मेन रीजन टू बिकम आवर फ्रेंचाइजी. अभी हमने इसको भी फ्रेंचाइजी फीस स्ट्रक्चर्स जो है, जो अभी तक हम लोग देखते हैं कि फ्रेंचाइजी फीस स्ट्रक्चर ईयर ऑन ईयर बढ़ती जाती है, तो वी आर हियर विथ न्यू अट्रैक्टिव फ्रेंचाइजी फीस स्ट्रक्चर कि एक ईयर का फर्स्ट ईयर का फीस स्ट्रक्चर यदि 9,900 रुपए पर मंथ है, सो दैट विल बी सेम फॉर फर्स्ट 3 इयर्स एंड चौथे साल वो और कम हो जाएगा, पांचवें साल में और कम हो जाएगा. So it is shown in graph as well कि पहले 3 साल ये same है और then again it's reducing. तो it will help you कि ये burden हम लोग नहीं बढ़ा रहे franchisee के ऊपर कि आपका कोई भी profit का share franchisee fee में चला जाए. So बेसिक विजन जो है कि ये बायबैक पॉलिसी इंट्रोड्यूस करने के लिए, क्योंकि क्या है कि ये फूड ट्रक बिजनेस में कौन कौन एंटर करना चाहते हैं, कि एक तो कुछ बिजनेस करना है वो लोग एंटर करना चाहते हैं, अदरवाइज कि किसी और फ्रेंचाइजी में बिजनेस किया है, तो वी आर सपोज टू टेक केयर ऑफ योर इन्वेस्टमेंट. हमें आपकी फ्रेंचाइजी की इन्वेस्टमेंट की या इन्वेस्टर की इन्वेस्टमेंट की जरूरत है, सिक्योरिटी का इंपॉर्टेंस हमें पता है. सो फॉर एन इन्वेस्टमेंट मेड बाय द फ्रेंचाइजी वी केयर फॉर दैट.
to reduce the burden on the franchisee owner causing due to huge investment. कि जो huge investment होता है कोई भी franchisee business में, कोई भी model में, अलग अलग से other than this food truck, तो वहां पे जो है तो वो burden पूरा franchisee को पर रहता है. यहाँ पे हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि आपका franchisee का burden जितना हम लोग कम कर सके उतना कम हो जाए. To hold the future financial losses, समझ लीजिए कि आपका इंटरेस्ट नहीं है ये फ्रेंचाइजी का, आपको पता चला कि दो साल के बाद हमारा आई एम नॉट गोइंग टू रन द फ्रेंचाइजी, आई एम नॉट गेटिंग रिटर्न्स ऑन इन्वेस्टमेंट अप टू द मार्क, ट्रस्ट मी दिस इज नॉट गोइंग टू हैपन. बट अगेन वी हैव टेकन दिस पॉइंट इनटू कंसिडरेशन कि आपका यदि कोई आपको लगता है कि आपका फ्यूचर में जाके कोई लॉस होगा तो हम लोग ये बायबैक पॉलिसी की इसे 50% अमाउंट एटलीस्ट कवर कर रहे हैं. वी गारंटी यू, जैसे कि मैंने अभी बोल रहा था कि लॉसेस के बारे में बात कर रहे थे हम लोग, तो उसके ही कंटिन्यूशन में मैं ये बात बताना चाहता हूँ कि वी गारंटी यू, क्योंकि हमारा जो मार्केटिंग का स्ट्रक्चर है कि ब्रांड बिल्डिंग का स्ट्रक्चर है आपके एरिया में या जहाँ पे फूड ट्रक लगाना है वो हमारी जो गाइडलाइंस है, हमारी जो पॉलिसी है, सो वी गारंटी यू 100% सक्सेस एंड प्रॉफिट मेकिंग. सो देर इज एब्सोल्युटली नो एरर मेकिंग, कि वहां पे कोई एरर होने का चांस ही नहीं है. एंड वी एश्योर टू बिल्ड द न्यू बिजनेसमैन. सो यहाँ पे द सेवेंथ रीजन इज दैट रियलिस्टिक रिटर्न्स ऑन इन्वेस्टमेंट. तो रियलिस्टिक ये वर्ड हमने जानबूझ के डाला हुआ है क्योंकि मैं आगे जाके आपको एक ग्राफ दिखाऊंगा, वहां पे रियलिस्टिक फिगर्स दिखेगी आपको कि यहाँ पे इल्यूजनरी कोई भी चीज हम लोग बता नहीं रहे आपको कि इतना इतना फलाना फलाना प्रॉफिट होगा या ये होगा, नहीं. सो इनिशियल इन्वेस्टमेंट विल बी 14.99 lakhs. इट विल कम विद न्यू ऑल न्यू टाटा एस एंड फूड ट्रक मैन्युफैक्चरिंग बॉडी बिल्डिंग. तो उसके ऊपर जो किचन बिल्ड होगा तो उसका कॉस्ट है 13 lakhs रुपए. किचन इक्विपमेंट्स विच इंक्लूड रेफ्रिजरेटर, ओवन, फ्रायर, फूड प्रोसेसर, एग्जॉस्ट एक्सेट्रा, तो उसका प्राइस लगभग जाता है 1 lakh के करीब. और फ्रेंचाइजी फीस है दैट इज 99,000. सो दिस इज द इनिशियल इन्वेस्टमेंट. रिवेन्यू प्रोजेक्शन जो है कि वी आर एक्सपेक्टिंग और वी आर टारगेटिंग 120 बिल्स अ डे, 30 डेज ऑफ अ मंथ एंड 65 डेज बिल अमाउंट. तो 65 डेज बिलिंग अमाउंट ये बहुत छोटा बिलिंग अमाउंट है कि जो हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं मार्केट से, या हम लोग प्राइस भी उसी हिसाब से रख रहे हैं हमारे फूड आइटम्स की. Price and quality is absolutely nowhere compromised. कि price हम लोग ज्यादा मिल दे रहे हैं और हम लोग quality में भी कहीं पे भी compromise नहीं करेंगे. तो 120 bills, 30 days and 65 rupees per bill amount. So per month का revenue projection comes around 2.35 lakhs. इसमें से हमने यदि expenses काट देते हैं तो इसमें food cost at 40% comes around 1,05,000. रॉयल्टी या फ्रेंचाइजी फीस जो है उसको हम लोग 9,900. एचआर एडमिन एंड स्टेटूटरी, जैसे कि आपका चीफ शेफ हो गया या असिस्टेंट हो गए, कुक हो गए, जो भी है, तो उनका सैलरीज हो गया या अदर एक्सपेंसेस हो गए 50,000, जिसमें इंक्लूडेड है. लोकल टैक्सेस जो आप वहां पे कर रहे हो दैट आर ऑल्सो इंक्लूडेड. सो टोटल अप्रोक्सीमेटली 1,65,000. So net margins up to 28%, 28-30%, say 65,000 to 80,000 per month. तो इसमें से हम लोग payback जो है that time is of 18-24 months. So going ahead, I will show you the detailed investment portion जो breakup हमने किया हुआ है. Initial investment जो है that is 14.99 lakh. So, इसमें इसका मैं breakup आपको बता देता हूँ कि इसमें food truck का Tata S का price आएगा 5.50, किचन बॉडी बिल्डिंग का आएगा 6.50, किचन इक्विपमेंट जो है वो आएंगे 1 lakh, और वन टाइम फ्रेंचाइजी फी होगी 99,000. सो पुट टुगेदर इट विल बी अराउंड 14.99 lakhs. तो रेवेन्यू प्रोजेक्शन जो है वर्किंग डेज है 30, बिल पर डे 120 बिल्स हम लोग पर डे करेंगे, अमाउंट पर बिलिंग विल 2.30. तो रिमार्क में लिखा हुआ है कि मल्टीप्लाई 30/120/65. तो एक्सपेंसेस में हम लोगों ने पकड़ा हुआ है कि फूड कॉस्ट एट 40% ऑफ बिलिंग अमाउंट, यानी 235 के 40%, 1,05,000.
फ्रेंचाइजी फी 9,900, एचआर एडमिन स्ट्रेटरी 50,000, उसमें आपका सैलरी आएगा, आपका जो भी लोन लिया हुआ है उसका ईएमआई आ सकता है, व्हीकल मेंटेनेंस आ सकता है, मिसलिनियस 5,000, जिसमें और कोई अनएक्सपेक्टेड एक्सपेंसेस हो तो वो पकड़े गए। सो टोटल मंथली एक्सपेंसेस विल बी अराउंड 1,70,000। सो योर मार्जिन विल बी अराउंड 28-35%, दैट इज अराउंड 65,000 to 80,000 per month। यहाँ पे मैंने कॉमेंट किया है कि पेबैक 18 to 24 months। तो वो पेबैक का मैं आपको कैलकुलेशन आगे आगे वाली स्लाइड में दिखा देता हूं। ओके, सो यहाँ पे भी हमने वर्ड यूज किया है कि रियलिस्टिक रोड मैप ऑफ द ब्रेक इवन एंड पेबैक। हमने दो पॉइंट्स निकाले हैं कि एक तो ब्रेक इवन एंड पेबैक। जैसे कि अर्लियर साइड में हमने बोला था कि 120 बिल्स हमें चाहिए, तो 120 पॉइंट्स, 120 बिलिंग जो है दैट इज हमारा ब्रेक इवन पॉइंट, तो वहां तक हमने जाना है। तो ये मंथ वाइज हमने 24 मंथ्स का जर्नी बनाया है कि पहले मंथ से हमारे पास 120 बिलिंग तो शुरू नहीं होगी, दैट विल बी अराउंड 65। तो वो महीने का मार्जिन आप यदि एक्सट्रीम राइट कॉलम में देखोगे तो मार्जिन बढ़ती जा रही है। तो ये बिलिंग जो है वो बिलिंग भी हर महीने बढ़ती जाएंगी और इन वन ईयर टाइम स्पेन आप ये 120 बिलिंग तक पहुंच जाओगे। तो 120 बिलिंग हमें ये देखना है कि 120 बिलिंग के नीचे हम लोग नहीं आ रहे। तो 120 बिलिंग के आगे यहां से हम लोग यदि देखते हैं तो 185 बिलिंग्स पर डे विल बी योर टोटल रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। आपने जो भी इन्वेस्टमेंट किया हुआ है वो यहाँ पे आपको पूरा रिटर्न आ जाता है। और यदि ये 185 के हिसाब से आप कंटिन्यू करते हो इनिशियल स्टेजेस, सो ब्रेक इवन पॉइंट विल और रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट पॉइंट विल कम लेटर लिटिल अर्लियर। सो दिस इज अ ग्राफिकल शो कि आपके एक्सपेंसेस, आपकी बिलिंग साइकिल, आपका नेट मार्जिन, ब्लू में दिख रही है दैट इज एक्सपेंसेस, ऑरेंज में दिए दैट इज बिलिंग, एंड येलो में दिख रहा है वो ये 12th मंथ और 24th मंथ में आपका ब्रेक इवन पॉइंट और पेबैक पॉइंट आ रहा है। सो इसमें की रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या क्या रही है कि ब्रांड विल बी टेकिंग केयर ऑफ एंटायर ब्रांडिंग एंड मार्केटिंग सपोर्ट, सप्लाई ऑफ स्पाइसेस एंड पैकेजिंग मटेरियल। व्हाई सप्लाई ऑफ स्पाइसेस एंड पैकेजिंग मटेरियल? टू मेंटेन द यूनिफॉर्मैलिटी। बाकी का हम लोग कुछ फ्रेंचाइजी को कंपल्शन नहीं कर रहे हैं कि हम लोग आपको बेचेंगे, हमारी तरफ से ओनली स्पाइसेस एंड पैकेजिंग मटेरियल विल बी सोल्ड टू द फ्रेंचाइजी। दिस इज ओनली टू मेंटेन द यूनिक टेस्ट एंड रेसिपी। कस्टमर कंप्लेंट जो भी है तो हमारा एक टोल फ्री नंबर रहेगा, विल बी हैंडलिंग द एंटायर कस्टमर कंप्लेंट ऑन फ्रेंचाइजी बिहाफ। मॉनिटर फ्रेंचाइजी की प्रॉफिटेबिलिटी हम लोग मॉनिटर करेंगे, एंड आरटीओ का कंप्लायंस जो है कि आरटीओ का ईयरली पासिंग रहता है या इंश्योरेंस रहता है, जो भी है स्टैट्यूटरी कंप्लायंस आरटीओ रिलेटेड, व्हीकल रिलेटेड, दैट विल बी टेकन केयर बाय द ब्रांड। तो उसके लिए फ्रेंचाइजी को कोई अलग से फीस देनी नहीं पड़ेगी। हाँ, लोकल जो स्टैट्यूटरी कंप्लायंसेस है लाइक कॉर्पोरेशन है, महानगर पालिका है, नगर पंचायत है, ग्राम पंचायत है, जो भी है, तो वहां का जो लोकल कंप्लायंसेस है दैट फ्रेंचाइजी हैज टू टेक केयर ऑफ। फ्रेंचाइजी की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है टू फाइंड द करेक्ट लोकेशन की जहाँ पे हम लोग कर सकते हैं। यस, वी आर ऑलवेज देयर टू सपोर्ट यू, लेकिन फ्रेंचाइजी बीइंग द लोकल है वो अच्छी तरह से ये चीज रेकमेंड कर सकते हैं। एंड द मेन इंपॉर्टेंट थिंग, फ्रेंचाइजी हैज ओनली टू फॉलो द एसओपीज स्ट्रक्चर बाय द ब्रांड। तो जो भी ब्रांड ने एसओपीज बनाई है किसी भी इन्वेंटरी को लेके या कोई भी रेसिपी को लेके, तो फ्रेंचाइजी नीड टू फॉलो दिस थिंग ओनली। तो यहाँ पे आपको क्लियरली दिख रहा है कि ज्यादा पोर्शन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो ब्रांड ले रहा है एंड मिनिमम पोर्शन हैज बीन केप्ट फॉर फ्रेंचाइजी। वन मोर थिंग, आवर फूड ट्रक मैन्युफैक्चरर, दे आर एक्सपर्ट्स इन फूड ट्रक मैन्युफैक्चरिंग, दे आर एआरएआई सर्टिफाइड फॉर पर्टिकुलर रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स, and it is an ISO 9001:2008 company. They are experts and they are working around 20 plus years in the bodybuilding industry. So here we are offering a big discount offer for first 50 franchises.
तो अभी इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं कि बायबैक ऑफर जो है वो हम लोग पहले 50 फ्रेंचाइजीज को ही ऑफर कर रहे हैं। रूटीन फ्रेंचाइजीज के लिए ये नहीं रहेगा, फर्स्ट 50 फ्रेंचाइजीज के लिए ये रहेगा। नॉन रिफंडेबल रजिस्ट्रेशन फीस जो है, ओरिजिनल फीस आर 1,75,000, बट फॉर फर्स्ट 50 फ्रेंचाइजीज इट इज 99,000। सो अगेन यू आर सेविंग एम्पल ऑफ मनी इन नॉन रिफंडेबल रजिस्ट्रेशन फीस। मंथली फीस है वो है 12,000, इट्स 12,000। तो वी आर करेक्टिंग फ्रॉम फर्स्ट 50 फ्रेंचाइजीज फॉर फर्स्ट ईयर 9,900, फोर्थ ईयर 6,900 एंड फिफ्थ ईयर 5,900। सो पुट टुगेदर अगेन यू आर सेविंग डिसेंट अमाउंट ऑफ मनी इन मंथली फीस। रिड्यूसिंग फीस स्ट्रक्चर जो हमने किया है कि जैसे कि पहले 3 साल के लिए 9,900 है, फोर्थ एंड फिफ्थ ईयर के लिए 6,900 एंड 5,900। सो ये जो है वो रूटीन फ्रेंचाइजी के लिए एप्लीकेबल नहीं, इज एप्लीकेबल फॉर फर्स्ट 50 फ्रेंचाइजीज। यहाँ पे भी आप अच्छी खासी अमाउंट सेव कर रहा है फ्रेंचाइजी। डिजिटल मार्केटिंग जो है तो फर्स्ट 18 मंथ, हाँ फर्स्ट 18 मंथ हमने क्यों सिलेक्ट किया हुआ है, क्योंकि आपका ब्रेक इवन पॉइंट और रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट पॉइंट, ब्रेक इवन इज ऑन 12th एंड रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट इज ऑन 24th। सो मिड ऑफ दैट कि हम लोग 18 मंथ तक हम आपको ऐसी पोजीशन में लाके रखेंगे आपका बिजनेस कि वहां तक आपको यू आर एट कंफर्टेबल पोजीशन। तो ये टोटल जो बिग डिस्काउंट ऑफर है फर्स्ट 50 फ्रेंचाइजीज के लिए इट्स अराउंड 8 लाख रुपीज। टोटल सेविंग फॉर फर्स्ट 50 फ्रेंचाइजीज इज अराउंड 8 लाख रुपीज। सो यदि आप ये रूटीन में फ्रेंचाइजी लेने जाते हो तो यू आर नॉट गोइंग टू सेव दिस 8 लाख रुपीज। मूविंग अहेड, और इंस्पिरेशन, यस एवरीबडीज इंस्पिरेशन, टेक रिस्क इन योर लाइफ, इफ यू विन यू कैन लीड, इफ यू लूज यू कैन गाइड। सो वी आर हियर टू गाइड यू एज अ फ्रेंचाइज, आवर फ्रेंचाइजी वी आर देयर सपोर्ट एज अ फ्रेंचाइजी एंड विल बी टेकिंग केयर दैट यू शुड विन एंड यू शुड लीड टू हेल्प अदर्स टू गाइड अदर्स। सो दिस इज ऑल फ्रॉम देसी पेन, थैंक यू ऑल एंड ओवर टू यू अर्चना जी। थैंक यू सो मच देशपांडे जी, आपने काफी डिटेल प्रेजेंटेशन दी एंड यू एक्सप्लेन्ड द फाइनेंशियल्स इन लॉट ऑफ डेप्थ। सो फ्रेंड्स, आई विल जस्ट क्विकली मे बी रिपीट द एंटायर मॉडल। ये फूड ट्रक मॉडल है विच कम्स विद एन इन्वेस्टमेंट ऑफ अबाउट 15 ऑड लैक्स, वेयर द एंटायर इन्वेस्टमेंट इज ऑन द व्हीकल एंड द फैब्रिकेशन ऑफ द व्हीकल एंड द अदर 2 लैक्स इज स्प्लिट बिटवीन फ्रेंचाइज फीस, 1 लाख फ्रेंचाइज फीस एंड 1 लाख आपका इक्विपमेंट का आपका इन्वेस्टमेंट है। एंड अपार्ट फ्रॉम दिस देयर इज अ ऑनगोइंग रॉयल्टी जो एक फिक्स्ड अमाउंट है जो पहले 3 साल में आपका तकरीबन 9,900 है एंड विच गोज डाउन इन द फोर्थ ईयर टू अबाउट 6,900 एंड फर्दर इन द फिफ्थ ईयर टू अबाउट 5,900 रुपीज। सो आफ्टर एवरी आई वुड से ईयर आफ्टर द फोर्थ ईयर आपका जो फिक्स्ड रॉयल्टी फी है वो कम होता है। And even if I have to translate that fee, जो हम projections हम देख रहे हैं जो देश पांडे जी ने दिया है, that is close to about 2.35 lakhs monthly, which one should be able to touch, you know, by the end of the first year. तो अगर हम उसको भी translate करते हैं, so this comes to almost about 4% आपका एक average royalty structure होता है जो ये आपका overall रेवेन्यू पे बनेगा। एंड इफ आई हैव टू गिव अ कंपैरिजन, जो टिपिकल कंपनीज रॉयल्टीज चार्ज करती हैं, दैट इज एनीवेयर बिटवीन 6-8% जो होता है आपका रॉयल्टी होता है व्हिच कंपनीज टेक्स ऑन द ओवरऑल रेवेन्यू फ्रॉम द सेंटर और द स्टोर व्हिच इज रनिंग। एंड देशपांडे जी, मैं कुछ क्वेश्चन जो है जो इम्पोर्टेंट है व्हिच आई लाइक टू टेक फ्रॉम द ऑडियंस एंड आई एम सीइंग मेनी ऑफ दीज कमिंग इन। And Ashna, can we have the slide? We can remove the slide. And friends, I will also request, जो भी आपके questions हैं model को समझ के या business overall अगर आप समझना चाहते हैं, kindly put that and we'll take it up with Mr. Deshpande ji. And sir, initially which I want to ask you, you know, because your food truck है globally, it's a very popular business. 7 markets up US, London, these are very popular businesses and they have gained a lot of popularity in these markets. And also India, we saw many companies, especially during the, you know, lockdown, bahut sari companies ne shuru kiya tha and
दिल्ली एनसीआर में इंक्लूडिंग गुड़गांव बहुत सारे हब्स भी हैं जहाँ पे फूड ट्रक्स को लाइसेंस मिलता है, बट स्टिल देयर इज अ ग्रे एरिया इसकी लाइसेंसिंग को लेके और यू नो नॉर्म्स को लेके, जिसमें आपका क्या क्या रिक्वायरमेंट रहता है, इफ दैट इज समथिंग यू कैन एडवाइज आवर इन्वेस्टर्स, बिकॉज अनलाइक अदर फूड बिजनेस जहाँ पे एक रिटेल आप लोकेशन लेते हैं और एक आप रन करते हैं, फूड ट्रक बिजनेस कंपैरेटिवली इज डिफरेंट, यू नो वेयर यू कैन मूव फ्रॉम वन लोकेशन टू द अदर, कमर्शियल भी कर सकते हैं, रेजिडेंशियल एरियाज, वीकेंड यू कैन गो टू रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्सेस. सो इसमें क्या क्या लाइसेंसेज हैं जो आपको रिक्वायर्ड रहते हैं अपार्ट फ्रॉम द बेसिक लाइसेंस, जैसे FSSAI लाइसेंस है वो रिक्वायर्ड रहता है आपका, फायर ऑफिसर से NOC रिक्वायरमेंट रहती है, बट इसके अलावा ऐसे कौन से लाइसेंसेज हैं विच आर यूनिक टू दिस, एंड हाउ डिफिकल्ट इज टू प्रोक्योर दीज लाइसेंस और इजी टू प्रोक्योर दीज लाइसेंस? यस, तो ये लाइसेंस की जो हम लोग बात कर रहे हैं, तो इसमें लाइसेंसिंग अभी इंडिया में ऐसा फूड ट्रक रजिस्ट्रेशन ये टाइप का कोई लाइसेंसिंग आया नहीं है या इंट्रोड्यूस नहीं किया हो गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से या किसी भी स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से. तो इसके लिए आपको बेसिक जो रजिस्ट्रेशन है दैट विल बी रिक्वायर्ड ऑफ GST रजिस्ट्रेशन, FSSAI रजिस्ट्रेशन दैट इज फूड लाइसेंसिंग, और जहाँ पे आप जो सिटी से बिलोंग करते हो वहां पे यदि कॉरपोरेशन है, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है या नगर पंचायत है, तो वहां से उनका एक परमिशन का फॉर्मेट होता है टू कैरी आउट बिजनेस, टू कैरी आउट द फूड बिजनेस. सो दिस इज द ओनली रिक्वायरमेंट, लीगल डॉक्यूमेंटेशन रिक्वायर्ड फॉर रनिंग द ऑपरेशंस. अदरवाइज फूड ट्रक के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से कोई स्पेसिफिक रजिस्ट्रेशन का फॉर्मेलिटी नहीं है. दैट्स व्हाई वी आर सजेस्टिंग टू एंटर पीपल इनटू फूड ट्रक बिजनेस की यहाँ पे स्टैट्यूटरी कंप्लायंसेस बहुत कम है. ओके, नाउ इफ वी कम ऑन द विजिबिलिटी, एंड आई आल्सो सॉ योर प्रेजेंटेशन, आपने मार्केटिंग की भी बात की थी, वेयर यू विल आल्सो इन्वेस्ट इन द मार्केटिंग ऑफ दैट पर्टिकुलर ट्रक, एंड इसमें विजिबिलिटी ऑल्सो बिकम्स अ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि ऐसे लोकेशन हम चूज करें विच इज फ्रीक्वेंटेड बाई पीपल, यू नो जैसे आपके इट कैन बी सम पार्क्स, पब्लिक एरियाज आपके, इट कैन बी आउटसाइड मे बी यूनिवर्सिटीज एंड मेनी ऑफ दीज हब्स, यू नो रेजिडेंशियल सोसाइटीज हैं, इवन इन दिल्ली NCR में सी एवरी सोसाइटी सैटरडे संडे यू नो देयर इज अ वैन विच वुड कम एंड देयर इज लॉट ऑफ मार्केटिंग विच इज डन टू द रेजिडेंस. सो ये जो हम ट्रक की बात करते हैं, इफ आई टॉक इवन ऑन दी लोकेशन, कौन सी locations पे आप advice करेंगे ये चलना चाहिए, and when you give a franchise, because ये सारे आपके movable होंगे, you know, truck आपका static नहीं होगा, it might not be at the same location. So when you give a franchise or award a franchisee, तो हम क्या criteria देखते हैं उसको एक radius award करने के लिए, जैसे एक city में अगर हम खोलते हैं तो उसमें location कैसे divide करेंगे? Correct. To identify the location. तो जैसे कि मैंने पहले मेन्यू में बताया था, तो हमने मेन्यू दो कैटेगरीज में डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है, जैसे कि मॉर्निंग का एक मेन्यू रहेगा और इवनिंग का एक मेन्यू रहेगा, और फ्रेंचाइजी ओनर वो मेन्यू को चेंज कर सकता है उनके मार्केट के हिसाब से, तो अप्स एंड डाउन्स वो कर सकते हैं. रही बात फूड ट्रक पार्क करने की और उसका ऑपरेशंस चलाने की, तो बेसिकली हमारा रिकमेंडेशन क्या है कि वो एरिया में, क्योंकि हम लोग वी आर देयर टू अट्रैक्ट पीपल टू आवर फूड ट्रक, कि हम लोग जो मार्केटिंग एक्टिविटी कर रहे हैं तो वो हिसाब से हम लोग कस्टमर्स को लेके आएंगे. लेकिन प्रेफरेबली क्या है कि जनरली जहाँ पे क्राउड ज्यादा रहता है, कि जैसे कि मॉर्निंग सेशन में थोड़ा सा हेवी टाइप का मेन्यू है हमारा, तो देन वहां पे दो टाइप के लोग आ सकते हैं, कि जिनको खाने की जरूरत है और जिनको टाइम पास की लग खाना है, तो ये दोनों कैटेगरीज वहां पे मॉर्निंग सेशन में आ सकती है. तो लाइक गवर्नमेंट एरियाज, गवर्नमेंट ऑफिसेस जहाँ पे और सारी ऑफिसेस है जहाँ पे पार्किंग यार्ड्स है, तो वो एरिया विल प्रेफर. एंड इन इवनिंग नियर अराउंड गार्डन या सी हैंगआउट पॉइंट्स, तो वहां पे हम लोग ये रख सकते हैं. दैट विल सपोर्ट on suggestion and on recommendation from the franchise. Okay. And इसमें देशपांडे जी, क्योंकि food trucks में क्या होता है, आपने शायद new truck की बात की थी presentation में, which comes to approximately 5-5.5 lakh kind of an investment. But बहुत सारे लोग second hand भी लेते हैं, and that can also reduce the investment. Is that not an option in this model? अगर हमें कोई second hand truck मिलता है in a good condition, which can also reduce the investment for a partner. Yes. Yes, definitely. यदि किसी के पास खुद का गाड़ी है
या वो खुद का सेकंड हैंड गाड़ी लेके आना चाहता है ये बिजनेस में, तो उसका रिफर्बिशमेंट हम लोग देंगे, लेकिन ये चीज में बायबैक पॉलिसी विल नॉट बी एक्टिवेटेड, क्योंकि इसमें बायबैक पॉलिसी नहीं आएगा, क्योंकि वो गाड़ी खुद से लेके आए हैं, तो हम लोग वो किचन बिल्ड करके देंगे उसके ऊपर, बाकी का सब ब्रांडिंग करके देंगे, और किचन के अमाउंट के लिए बायबैक इफेक्टिव रहेगा। ओके, तो आप कह रहे हैं जो भी अपना अगर व्हीकल लेके आते हैं सेकेंड हैंड लेते हैं, उसमें जो बायबैक होगा वो सिर्फ इक्विपमेंट, जो आपका फैब्रिकेशन है जो हमने किया है, फैब्रिकेशन तो आपका होता है, जो भी इक्विपमेंट होता है उसके ऊपर आप देंगे, मूवेबल चीज के ऊपर आप देंगे बायबैक। एग्जैक्टली। ओके, एंड देशपांडे जी, एक आई एम सीइंग लॉट ऑफ क्वेश्चंस कमिंग इन, तो मैं एक एक करके, यू नो, इन द इंटरेस्ट ऑफ टाइम वी हैव आई थिंक 10 मोर मिनट्स, एंड आई विल सी हाउ मेनी क्वेश्चंस आई कैन कवर फ्रॉम द ऑडियंस। I think first I'd like to take maybe one question from Sudha Srikant, and she like to know, you know, one is on the supply chain, ya hamari jo staff ho gaya, training ho gaya, cooking hogi, so apart from the vehicle do we need any extra space where the entire product would be cooked, to iske alawa hame koi aur bhi jagah chahiye hogi jahan pe sari cooking rahegi, ya aap hi sari supply chain manage karenge? Nahi, actually I didn't got your question ki ye cooking ke liye, cooking to जो भी सारी कुकिंग होगी वो इसमें ट्रक में ही होगी कुकिंग, या कोई ऐसी भी कुकिंग है जो प्री कुक करके भी हम लेके आएंगे? एवरीथिंग इज कुक्ड इनसाइड द ट्रक, आपको कोई रॉ मटेरियल इफ दे विश दे कैन ब्रिंग फ्रॉम देयर यानी मेन प्लेस की, जहां से भी वो प्री कुकिंग मटेरियल जो है वो लेके आ सकते हैं, लेकिन कुकिंग जो होगी वो ट्रक में ही होगी, एंड वी आर गोइंग टू डिलीवर फ्रेश कुक्ड मटेरियल टू द कस्टमर्स। ओके, सो देयर इज नथिंग व्हिच इज स्टोर्ड, सारी कुकिंग आपकी ट्रक पे होती है। इसमें कौन कौन सी सप्लाई चेन है जो आप मैनेज करेंगे? आपने बोला कुछ मसाले हैं जो आप सप्लाई करेंगे, विच विल कम, एंड द एंटायर पैकेजिंग मटेरियल करेक्ट। तो इसमें क्या है कि जो स्पाइसेस है, टू मेंटेन द यूनिफॉर्मिलिटी इन द टेस्ट, तो स्पाइसेस जो है दैट विल बी सप्लाइड फ्रॉम आवर एंड, और वो भी नॉमिनल स्पाइसेस है, दो तीन टाइप के स्पाइसेस है, दैट विल बी सप्लाइड फ्रॉम आवर एंड, एंड द पैकेजिंग मटेरियल लाइक जैसे कि पार्सल कोई लेके जाता है तो उसके लिए जो लगने वाली चीज है, या कोई वहां पे खड़े होके खाता है तो उसके लिए यूज एंड थ्रो वाली डिशेस जो है, that will come along with the branding. Okay. And that I assure you that that will be in lesser price than the market. Okay, all right. Now if we talk about going to another question which I'll pick on the training of the staff, isme jo bhi apna staff hota hai, ek to uski training kaise hum dete hain, and ye aap recruit karke denge jitne bhi hamare chef hain, aur kitne log hame ek food truck ke liye chahiye hote hain? You need a driver also, you need some chefs also, so overall hamari manpower ki kya requirement rahegi ek food truck operate karne ke liye? Okay, to isme ek cheez to ye hai ki driver exclusive driver nahi lagne wala isme, kyunki ye movable cheez nahi hai, ek bar wahan pe park kar di to aapne sham ko hi hatana hai usko, तो इसलिए फुल टाइम ड्राइवर की जरूरत नहीं। इफ एनीबॉडी हु कैन ड्राइव द फोर व्हीलर कैन ड्राइव दैट फूड ट्रक, सो देयर इज नो स्पेशल कैटेगराइज रिक्वायर्ड फॉर ड्राइविंग स्किल्स, कि ऐसा कोई ड्राइविंग स्किल्स का जरूरत नहीं है तो ड्राइवर नहीं लगने वाला है वहां पे। हाँ, वहां पे दो चीजें लगने वाली है कि टोटल मैन पावर का रिक्वायरमेंट वहां पे तीन या चार तक होगा, तो तीन या चार कैसे होगा कि एक तो मेन कुक होगा, एक असिस्टेंट कुक होगा, और एक वॉशिंग जो भी आपका मटेरियल जहां पे भी आप कुकिंग करते हो तो मटेरियल वॉश करने के लिए, वो पॉट्स वॉश करने के लिए कोई तो चाहिए, एंड टू डिलीवर द मटेरियल, तो ये तीन या चार, तो ये डिपेंडिंग ऑन हाउ वी गेट द रिस्पॉन्स फ्रॉम द कस्टमर्स और फ्रॉम द मार्केट, तो इनिशियली अकॉर्डिंग टू मी तीन लोग सफिशियंट है। ओके, थ्री पीपल आर सफिशियंट, and I will also take some locations. I see one of the locations which Mr. Akash Rumande ji hai, ye puchna cha rahe hain ki what is the scope of this business for a place like Alibag in Maharashtra? Okay, to Alibag ki baat yadi main karu to main rather ye bolna chahunga ki koi bhi rather tier 6 tak ka city jo bhi hai to wahan tak
कोई भी सिटी में यदि आप देखोगे कि छोटा सा छोटा सिटी है तो वहां पे चाय की गाड़ी तो होती ही होती है, तो एटलीस्ट चाय तो वहां पे मिलता है या कोई तो सम एक्टिविटी रिगार्डिंग फूड इज ऑपरेटेड ऑपरेशनल देयर। तो ये फूड ट्रक का बिजनेस जो है वो किसी भी जगह पे चल सकता है। और अलीबाग वैसे भी वहां पे अभी विजिटर्स बढ़ रहे हैं, ऑन रोड ट्रैवलिंग वहां पे ज्यादा है, तो अलीबाग में तो 100% वी आर श्योर कि ये काम करेगा। बेसिकली अलीबाग कम्स इन कोकण, सो दैट पीपल विल प्रेफर दी न्यू टेस्ट जो भी है उनको, वो अलीबाग के लोगों के लिए नया रहेगा, तो वी आर श्योर कि अलीबाग में भी ये वर्क करेगा। स्मॉल प्लेसेस देन अलीबाग देयर आल्सो इट विल वर्क। ऑलराइट, and if we want to talk about the locations, कौन सी ऐसी cities हैं जहाँ पे आप penetrate करना चाहते हैं? If you want to mention कोई भी आपके top 6-7 locations हैं, cities हैं या regions हैं जहाँ पे आप जाना चाहते हैं, कौन सी locations होंगी? Roll out के perspective से मैं sequence में नहीं बताऊंगा, जैसे कि आपने 6-7 बोलिए कि तो विल टारगेटिंग मुंबई, पुणे, औरंगाबाद, अहमदनगर, नाशिक, नागपुर, सातारा, सोलापुर, इन कोंकण रीजन। सो दीज आर द सिटीज वी आर टारगेटिंग, रादर वी आर टारगेटिंग एंटायर महाराष्ट्र, बट दीज आर द सिटीज वेयर मल्टीपल फूड ट्रक्स कैन बी इंट्रोड्यूस्ड। एंड इसमें देशपांडे जी फैब्रिकेशन के ऊपर एक क्वेश्चन है विच आई वाज सीइंग आल्सो कमिंग इन, जो हमारी फैब्रिकेशन होगी ऑल दैट इज डन बाय द पार्टनर एज पर द वेंडर्स यू गिव हिम, या ऑल दैट इज डन बाय यू एंड हैंडेड ओवर टू द पार्टनर द फ्रेंचाइज पार्टनर? ऑल दैट बॉडी बिल्डिंग और मैन्युफैक्चरिंग का जो काम है वो हमारे एंड से होगा और हम वो करके फ्रेंचाइजी को हैंड ओवर, पूरा रेडी रजिस्टर्ड व्हीकल विल बी हैंडेड ओवर टू फ्रेंचाइजी। फ्रेंचाइजी विल ट्रक विल बी इन नेम ऑफ ब्रांड, ब्रांड विल रजिस्टर दैट व्हीकल इन जो भी फ्रेंचाइजी का गांव है, वहां का जो भी आरटीओ है वहां पे रजिस्टर करेगा फॉर मोर सिंप्लिसिटी, मोर डॉक्यूमेंटेशन हैंडलिंग, या 5 साल बाद जब मैच्योरिटी होती है तो व्हीकल ट्रांसफर भी करना है फ्रेंचाइजी के नाम। एब्सोल्युटली, हां हाँ जी। एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो मैं आई ऑल्सो वॉन्ट टू अंडरस्टैंड फॉर द बेनिफिट ऑफ एवरीबडी, क्योंकि व्हीकल है एंड व्हीकल लोन पे भी ले सकते हैं, जैसे हमने कॉस्ट बताई है 5.5 लाख की तकरीबन हमारी कॉस्ट आती है, अब अगर आप उसको अपने नाम पे लेते हैं और फ्रेंचाइजी अगर इन्वेस्ट करता है तो बिकॉज आपने EMI भी अपनी प्रेजेंटेशन में दिखाई थी, तो अपफ्रंट जो है वो किस तरीके से आप यू विल हैव अ ट्राई पार्टी एग्रीमेंट या आप बैकवर्ड एग्रीमेंट फ्रेंचाइजी के साथ साइन करते हैं अगर कोई फुल पेमेंट नहीं देता इनिशियली? देयर इज सम डाउन पेमेंट व्हिच इज गिवन फॉर बाइंग द व्हीकल एंड वो डाउन पेमेंट आपको दी जाती है, आप आगे प्रोक्योर करते हैं या आपके नाम पे जो व्हीकल आता है, तो इसकी EMIs का जो आई वुड से एग्रीमेंट है वो हम कैसे सिक्योर करते हैं फॉर यू? आई वांटेड टू अंडरस्टैंड। ओके, तो जैसे कि व्हीकल कंपनी के नाम से रजिस्टर होगी तो उसमें EMI का ऑप्शन जो है तो वो इट इज क्लियर कि फ्रेंचाइजी गाड़ी के ऊपर लोन नहीं ले सकती, तो फ्रेंचाइजी के लिए क्या है कि लोन खड़ा करना उस फ्रेंचाइजी ने MSME रजिस्ट्रेशन करना है। MSME रजिस्ट्रेशन करने के बाद ये फूड ट्रक बिजनेस इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के अंदर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इंट्रोड्यूस किया हुआ है। तो ये बिजनेस को MSME के अंडर में आपका जहां फ्रेंचाइजी का जो भी गांव में जिस भी बैंक में अच्छे रिलेशंस है वहां पे ही वो ये लोन प्रपोजल इंट्रोड्यूस करके प्रपोजल डाल के अप्रूव कर सकते हैं। ओके, दैट्स हेल्पफुल। एंड आई विल आल्सो टेक अनदर क्वेश्चन। वी हैव मिस्टर अरविंद चवन एंड ही इज फ्रॉम पुणे, ही वांटेड टू ही इज रिक्वेस्टेड दैट ही वांटेड टू मीट विद यू, एंड अरविंद जी वी कैन अरेंज अ मीटिंग विद मिस्टर देशपांडे एंड आवर टीम्स are there across Maharashtra, जो ये पूरा का पूरा प्रोजेक्ट हैंडल कर रही है वो आपको रीच आउट करेंगी इस वेबिनार के बाद, एंड अगर आप मिलना चाहते हैं, कॉल करना चाहते हैं, विल इनिशिएट दैट फॉर यू। एंड देशपांडे जी इफ यू कैन ऑल्सो कन्फर्म वाइल यू मैंशन कौन से लोकेशन पे भी आपका फूड ट्रक चल रहा है, आई सी दैट क्वेश्चन कमिंग फ्रॉम सम ऑफ आवर इन्वेस्टर्स। हाँ जी, हाँ जी, कौन से लोकेशन पे भी हम ऑपरेट कर रहे हैं अपना फूड ट्रक? नहीं, फूड ट्रक फूड ट्रक एक्चुअली हम लोग फूड ट्रक ऑपरेट नहीं कर रहे, वी आर ऑपरेटिंग क्लाउड किचन
we are operating cloud kitchen in Kolhapur and Sangli. तो अभी हम लोग यहाँ पे क्लाउड किचन ऑपरेट कर रहे हैं. We are not actually running, we'll be directly operating through franchise. This model we are directly going to operate through franchise. Okay, so abhi, all right. And I have another question. Ek Kalyan se hai. We have one investor Kalyan ke liye, which is again Maharashtra. Is Kalyan a city where you want to maybe show your interest in? Kalyan hum jana chahenge? Kalyan na? Kalyan Mumbai. Haan ji. Yes, I have initially told Mumbai is our keen interested area. So, yes, sure, we would like to go. Sure. And Deshpande ji, isme menu pooch rahe. We have Amin Nadav ji, wo menu janna chahte hain. Ek do aur logon ne bhi likha hai menu ke liye. Hamare paas ready hoga menu which we can present to our investors? Haan, menu ready hai. We are readily having. अभी हम दिखा पाएंगे? Can we share it with our investors? If we don't have, maybe we can share it afterwards. अगर अभी handy नहीं है. नहीं, presentation में we have shared our menu ना. Okay. Shall I share it with you in case friends you missed that. And the average pricing भी जो हमने बात की है, ABC average जो आपका product price है, that will be close to about 65 rupees की pricing के ऊपर बात की है. And we should be able to share it with you. And I have a question from Aditya. You know, this is specifically Deshpande ji, our vehicle hai, uski ideal location kya honi chahiye parking ki. And I think he has a question for the security during night time, where we generally park the truck at that time. At owner's franchise's place, it is franchise's responsibility to park the truck at their premises. Since it is movable, they can park at safe place. उनके घर के पास कोई जगह है, उनके ऑफिस के पास कोई जगह है, या relatives के पास जो भी availability है, लेकिन it will be responsibility of franchisee to park the vehicle in safe and secure condition. Since it is a Tata S vehicle, it requires minimum vehicle as good as Maruti Alto. Sure. I think Amin ji will share you the details of Mr. Deshpande and we'll get you connected with him also after the webinar. Aaj hi hum aapki call karwa denge. Any information that you seek will help you with the same. And Deshpande ji, agar koi aise questions hai jo aapko lagta hai aap lena chahte hain, I'm also seeing some of the questions. If you think you want to take one or two, because we already hit 1 o'clock, aise koi bhi questions aap agar lena chahte hain, we can take maybe one last question from the audience. So I don't know whether there are a lot of questions, Deshpande ji, agar aapko dena chahte hain, theek hai. Nahi to what we can do, friends, we can rather answer all these questions one to one. And food truck is a very popular business. Aap kisi bhi society mein rehte hain, even cities as big as Delhi, yahan pe bhi hamari societies mein you have weekend food trucks which come and they give. So while there are no so much regulations, I would say, but kuch cities mein aise kuch hubs hain jo banaye gaye hain jahan pe aapko food truck ka license milta hai. And if there's anything that you want to know apart from that, we'll help you connect with Mr. Deshpande ji and he will advise you on how we can work on the same, including the licenses and also other locations jahan pe aapko requirement hai, aap reach out kar sakte hain. Anush Tatar, I think you have a question mark. I don't know what you want to know. I'm also trying to find out the question. One question is there from Mr. Mihir. What if police comes and asks daily hafta, who's going to pay that? So, इसमें ये क्लैरिटी हमने शुरू में ही बता दी थी कि लोकल जो कंप्लायंस है, जैसे कि नगर पंचायत हो या पुलिस हो या पार्किंग से रिलेटेड जो है, वो जो भी है वो फ्रेंचाइजी हैज टू टेक केयर. श्योर. एंड अनुज तैतर, आई थिंक यू मिस्ड द अर्लियर पार्ट ऑफ द प्रेजेंटेशन. वी हैव डिस्कस्ड द सेल्स इन आवर प्रेजेंटेशन. वी विल ईमेल इट टू यू एंड उसमें मंथ ऑन मंथ सेल्स आपको प्रोजेक्शंस दिए जाएंगे. वी विल सेंड अक्रॉस टू यू. So Deshpande ji, before we close, maybe a message jo aap sare audience ko dena chahte hain. And friends, whosoever wants to get in touch with Mr. Deshpande, I saw some remarks where you want details of Mr. Deshpande. We'll put our hotline number, which is 9717683838. You can reach out on this number. And we also have our teams, our independent franchise consultants working on this project.
वो आप सबसे बात करेंगे, ये प्रेजेंटेशन फाइनेंशियल्स आपके साथ शेयर करेंगे, और एक टाइम जो अगर आप आज बात करना चाहते हैं आज हम फिक्स कर सकते हैं, व्हाइल वी हैव अ डे दैट वी हैव फिक्स्ड फॉर डूइंग अ डिस्कवरी डे. सो अर्चना, डू यू हैव अ डेट दैट वी हैव फिक्स्ड? हां जी, यस मैम. सो 23rd इज द डेट व्हिच इज एग्जैक्टली 7 डेज आफ्टर दिस वेबिनार. नेक्स्ट फ्राइडे वी हैव फिक्स्ड दिस पर्टिकुलर डेट. ठीक है, सो 23rd ट्रेंड्स इज द डे फॉर आवर डिस्कवरी डे. डिस्कवरी डे वो दिन है जहां पे आप ब्रांड अगर आप मिलना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, कॉल करना चाहते हैं, अगर आप आसपास हैं, वी विल अरेंज एंड फैसिलिटेट दैट. And anyone who's not available on that date, we can speak to you today. And especially, I think Mr. Amin, and I did see some of our other investors who wanted to connect with Mr. Deshpande today. So we'll reach out to you and fix a meeting based on the availability of time with Mr. Deshpande. And before we close up, any last remarks, a message jo aap dena chahte hain, and then we can formally sign off. Yes. कि जैसे कि हमने पहले भी बताया था कि वी आर हियर विद दी बायबैक पॉलिसी, जहाँ पे हम लोग फ्रांचाइजी की इन्वेस्टमेंट की सिक्योरिटी करते हैं और रियलिस्टिक चीजों के ऊपर हम लोग बातें कर रहे हैं कि रियलिस्टिक रिटर्न्स ऑन इन्वेस्टमेंट एंड रियलिस्टिक बिजनेस. सो आई वुड लाइक टू इन्वाइट इन्वेस्टर्स टू एंटर इन टू दिस फूड ट्रक फ्रांचाइजी बिजनेस विच इज कमिंग विद दी बायबैक पॉलिसी. ओवर टू यू सोनी जी. Great. Thank you so much, Mr. Deshpande. And friends, thank you for being with us. All your remarks and questions are valuable, important to us. We'll ensure every important, aspect of this presentation and the business model is shared with complete transparency to each one which has come today. And we'll reach out to you between today and tomorrow. And another important thing, anyone who is buying any business in these 9 days of Navratras, there's a special gift from Franchise India. We are offering and giving and gifting anybody who buys a business a 100 gram silver coin. And you can claim that on the hotline number which is mentioned the moment you close a deal or a business. So Ashna, over to you for your final remarks and the webinar that we have to present for tomorrow. If we can also share a link in the chat box for tomorrow's webinar which people can copy. We will. So thank you so much, sir, for joining in today. We really are looking out for that particular webinar. Dear friends and families who have joined us today, if you want, as rightly said by Sonia ma'am, if you want to book your slot to have an interaction, one-to-one interaction with Mr. Deshpande, please do reach out to us at our business hotline number, which is 9717683838. There you can block your slot. You can also reach out to us at our different social handles, information on your screen. We are also available at the Facebook page. So the link is Franchise India Brands Limited. That's the page which you can subscribe. Please do reach out to us at this page. All the recorded version, previously done webinar, everything is available there. You can also join our LinkedIn IDs of Gaurav Sir and Sonia Ma'am, information on your screen. That's the information you can see. So now just allow me 1 minute. It's getting uploaded. So that's the information on your screen. You can reach to Gaurav Sir and Sonia Ma'am at their respective LinkedIn IDs. And tomorrow we invite you to join us journey for our weekend series. That's the series where we try to bring top opportunity under one vertical. Tomorrow we are inviting you to join us journey of 5 top brands which comes under the vertical of specialty retail. Each and every brand is unique. That's a unique business opportunity for you. As low as 5, 8, 10 lakh rupees, you can start business with. So 5 top brands, wholesale box from Jaipur, a retail opportunity for you. Voila, a well-known brand in a retail segment again from Jaipur. Then we are inviting team of Casa Demor. They represent Central India, a great opportunity for each one of you to join us, where Saurabh will come and talk about this opportunity. Tupperware needs no introduction, brand from Delhi, and Wagad Khadi herbal brand. These are the top 5 brands we are bringing for you tomorrow. So please do registration today at our business hotline number. I'll just repeat it again for you. 9717683838 is the number where you can do registration so that you can join us tomorrow. Sharp 12 p.m. to join us for this weekend series. Thank you once again for joining in today. Have a very safe day. Thank you so much. Thank you, friends. Thank you, Mr. Deshpande. Look forward to seeing you all tomorrow. Thank you. Good day. Thank you.